Hello, genius minds. A very warm welcome to your social studies class with your learning buddy, Aparajita. And children, here we start with the book, Jellybean Journeys in Social Studies, Class 8 by Brain Root Series. And the chapter we are going to do today is chapter number 9. So, kya hai ye chapter? The Making of the National Movement, 1870 to 1947. National Movement ke making ke baare mein aaj hum padhenge is chapter mein. So, just concentrate here, listen to it very carefully, and let's start it. Sum and substance. Resentment of people against British rule. British rule ke against jo logon mein akrosh bharna shuru hua tha, wo kyun aaya tha? And formation of political associations. Political associations banne lage the. Moderate and extremist phases of Congress. Then partition of Bengal. Effects of First World War. Non-cooperation movement. Civil disobedience movement. Salt Satyagraha. Rise of Muslim League and partition. So, ye sab jo events hue the इस टाइम के बारे में, इस टाइम पीरियड में जो ये सब इवेंट्स हुए थे उसके बारे में हम आज इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं. सो हियर लेट्स फाइंड आउट. डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स बेस्ड ऑन योर ओन अंडरस्टैंडिंग एंड यूज देम इन मीनिंगफुल सेंटेंसेस. अब देखिए यहाँ कुछ वर्ड्स दिए गए हैं. ओके तो इन वर्ड्स को आपको पहले क्या करना है, आप को जो समझ में आता है इन वर्ड्स के बारे में, जो समझ है आपको, जितना पता है आपको, आप उसे डिफाइन करेंगे और फिर एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाएंगे. ओके, यू नो हाउ टू मेक अ सेंटेंस, सो यू हैव टू फर्स्ट राइट डाउन द मीनिंग ऑफ इट. डिफाइन द फॉलोइंग टर्म बेस्ड ऑन योर ओन अंडरस्टैंडिंग. आपको पढ़ने के बाद जो कुछ भी समझ में आएगा आप उसका मीनिंग लिखेंगे एंड यू विल फॉर्म अ मीनिंगफुल सेंटेंस ऑल्सो. इंडिपेंडेंस, स्वराज, नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस, देन नेशनलिस्ट एंड रिवोल्यूशनरी. सो फर्स्ट रीड द चैप्टर एंड देन यू विल कम टू नो अबाउट दीज टर्म्स. द सेकेंड हाफ ऑफ द 18th सेंचुरी लेड टू द राइज ऑफ नेशनलिज्म इन इंडिया. जो 18th सेंचुरी का सेकेंड हाफ था, ओके चिल्ड्रन, उसमें क्या हुआ, इंडिया में नेशनलिज्म का जन्म. Nationalism is a thought that involves a strong identification of a group of individuals with a geographical area as their state. Ab dekhiye nationalism ka meaning, this is the term nationalism, and its meaning is ye ek thought hai. Nationalism kya hai, ek thought hai jo ki strong identification, jo individuals ka group hai unke strong identification ke bare mein batata hai. The national movement entered its mass phase from about the 1920s as virtually all sections of society, including peasants, tribals, groups, students, women, etc., and even soldiers, gradually came together to British rule. Now, emergence of nationalism. Nationalism ka janm kaise hua? The British East India Company came to India as a trading company. हम शुरू से ये पढ़ते आ रहे हैं कि जो British East India Company थी वो इंडिया में केवल ट्रेड करने के लिए आई थी. It took control of the politics, administration and society of India. धीरे धीरे ब्रिटिश ने पॉलिटिक्स पे भी अपना कब्जा जमा लिया, एडमिनिस्ट्रेशन और सोसाइटी सब पे अपना कंट्रोल कर लिया. All spheres of life were affected by the growth of colonial rule in India. People believed that until this control was removed, India could not be Indians. लोगों को अब ये विश्वास होने लगा था कि जब तक ये ब्रिटिश यहाँ से नहीं जाएंगे इंडिया से, इंडिया में इंडियंस नहीं रह सकते, इंडियंस नहीं कहलाए जा सकते हम. Associations which came on the scene around 1870s and 1880s were even more vehement in asserting these feelings. Most of these associations were led by English educated professionals such as lawyers. Many acts which were passed during the 1870s and 1880s started showing major dissatisfaction with the British rule. Aur jitne bhi acts 1870s aur 1880s mein pass hue the
उससे ब्रिटिश के अगेंस्ट डिससेटिस्फैक्शन दिखने लगा था लोगों का. फॉर एग्जाम्पल द आर्म्स एक्ट 1878 विच बैंड पोजिशन ऑफ आर्म्स वॉज सीन एज एन एनक्रशमेंट ऑन द बेसिक राइट्स ऑफ इंडियंस, जहाँ पे कि आर्म्स को के ऊपर बैन लग गया था. Another major instance was the withdrawal of the Ibert Bill. The bill made provisions for the trial of British or Europeans by Indians and was an attempt towards acknowledging the equality between British and Indian judges. तो इसको भी क्या कर लिया गया था? Withdraw कर लिया गया था Ibert Bill को. Later this act was repealed. On the protest by Indians, a new act in 1884 named the Criminal Procedure Act was enacted. और जब इंडियंस ने प्रोटेस्ट किया तो एक नया एक्ट 1884 में जिसका नाम था क्रिमिनल प्रोसीजर एक्ट उसको लाया गया. फैक्टर्स लीडिंग टू राइज ऑफ नेशनलिज्म इन इंडिया. अब वो क्या फैक्टर्स थे जिस कारण कि इंडिया में नेशनलिज्म का जन्म हुआ? डिसकंटेंट अगेंस्ट ब्रिटिश रूल. ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट जो डिसकंटेंटमेंट था, जो डिसकंटेंट मतलब डिससेटिस्फैक्शन था. ऑलमोस्ट ऑल सेक्शंस ऑफ द पॉपुलेशन बोर द ब्रंट ऑफ द एक्सप्लॉयटेटिव पॉलिसीज ऑफ द ब्रिटिश. सबको जो एक्सप्लॉयटेटिव पॉलिसी थी ब्रिटिश की वो समझ आने लगी थी. द ब्रिटिश इकोनॉमिक पॉलिसी इन इंडिया लेड टू द इम्पॉवरिशमेंट ऑफ द कंट्री. द मेन ऑब्जेक्ट ऑफ द पॉलिसीज वॉज द सिस्टमैटिक डिस्ट्रक्शन of the traditional Indian economy. सभी policies जो British ने introduce की थी उनका main एक ही objective था कि जो systematic way में traditional Indian economy का destruction, उसको खत्म करना, Indian economy को खराब करना. India became a supplier of raw materials to the British industries and a market for the sale of British products. It was also a place for investment of British capital. ये एक British capital के investment की जगह भी बन गई थी. Indian economy was sacrificed to advance the economic interest of Britain. Britain के economic interest को advance करने के लिए जो Indian economy थी उसको sacrifice किया जा रहा था. This resulted in the rise of poverty in India. और इस कारण India में गरीबी बढ़ती गई. Political and administrative unification. The British rule unified the people of India under a common rule and administration. अब जो British rule है उसने लोगों को क्या किया? Indians को unify कर दिया एक common rule और administration के तहत. The centralized government brought about political and administrative unification. Common laws and common governance began to unite all Indians into a bond. जो कॉमन लॉज थे और कॉमन गवर्नेंस था उससे जो सारे इंडियंस थे वो यूनाइट होने लगे, एक बॉन्ड में बंधने लगे. स्प्रेड ऑफ वेस्टर्न एजुकेशन. अब जो वेस्टर्न एजुकेशन थी वो कैसे फैली? स्प्रेड ऑफ वेस्टर्न एजुकेशन. Perhaps the greatest contribution of the British rule to the growth of Indian nationalism was the introduction of Western education in India. अब जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था ब्रिटिश रूल का जिसने कि इंडियन नेशनलिज्म को ग्रो करने में मदद की वो थी वेस्टर्न एजुकेशन का इंट्रोडक्शन इंडिया में. इट ब्रॉट अबाउट अ प्रोफाउंड इंटेलेक्चुअल ट्रांसफॉर्मेशन इन इंडिया. वेस्टर्न एजुकेशन ब्रॉट द इंडियंस इन टच विद द वर्क्स ऑफ ग्रेट यूरोपियन थिंकर्स एंड राइटर्स लाइक मिल्टन थॉमस पेन, बर्क, जे एस मिल, स्पेंसर, लॉक, then Voltaire, Rousseau and Mazzini, and help them imbibe the ideas of liberty, equality, fraternity, democracy and national freedom. अब जो वेस्टर्न एजुकेशन था उसने इंडियंस को किन के टच में लाया? जो ग्रेट यूरोपियन थिंकर्स थे, ये सब ग्रेट यूरोपियन थिंकर्स थे और इनके जो आइडियाज ऑफ लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रटर्निटी, डेमोक्रेसी एंड नेशनल फ्रीडम था, इसने इंडियंस को बहुत मदद की नेशनलिज्म को जन्म देने में. रोल ऑफ द प्रेस. अब प्रेस का रोल क्या था नेशनलिज्म के राइज में? न्यूज़पेपर्स सच एज द हिंदू, पेट्रियॉट, स्टेट्समैन, केसरी एट्सेट्रा बिकेम इंस्ट्रूमेंट्स फॉर स्प्रेडिंग नेशनल फीलिंग्स. इन न्यूज़पेपर्स के थ्रू भी नेशनल फीलिंग्स को स्प्रेड किया जाने लगा.
Writings in the form of novels, short stories and poetry contributed a lot to the growth of nationalism. Some of the poets and writers were, ab is time pe jo poets or writers the, is time ke kon kon the? They were Bankim Chandra Chattopadhyay, Rabindranath Tagore, Subramanya Bharati, Allama Muhammad Iqbal, Munshi Premchand. Then comes the Ibert Bill, 1883. The Ibert Bill, 1883. The Ibert Bill controversy during the period of Lord Ripon exposed the racial bitterness of the British and united the Indians. Ab ye jo Ibert Bill aaya, iski jo controversy thi, kis time pe jab Lord Ripon the, to usne kisko expose kiya? Racial bitterness jo British of the British aur इससे क्या हुआ, जो इंडियंस थे वो यूनाइट हो गए, एक साथ आ गए. लॉर्ड रिपन ट्राइड टू एबॉलिश जुडिशियल डिस्क्वालिफिकेशन बेस्ड ऑन रेस डिस्टिंक्शन एंड द आइबर्ट बिल सॉट टू गिव इक्वल पावर टू द इंडियन मेंबर्स ऑफ द जुडिशियरी अलॉन्ग विद द यूरोपियंस. द बिल रेज्ड अ वेहेमेंट एजिटेशन अमंग द मेंबर्स ऑफ द यूरोपियन कम्युनिटी एंड दे स्टूड यूनाइटेड अगेंस्ट द बिल. अब ये जो बिल था, क्योंकि रेस डिस्टिंक्शन के अगेंस्ट जाके ये इक्वल पावर देना चाहता था जुडिशरी में इंडियंस को भी और यूरोपियंस को भी, तो जो यूरोपियंस थे, जो यूरोपियन कम्युनिटी थी, उनमें उसमें क्या हुआ, उसके जो मेंबर्स थे वो एक साथ खड़े हो गए इस बिल के अगेंस्ट. ओके, दे वर नॉट हैप्पी विद दिस बिल. लॉर्ड रिपन हैड टू मॉडिफाई द बिल. इस कारण लॉर्ड रिपन को इस बिल को मॉडिफाई करना पड़ा, विच ऑलमोस्ट डिफीटेड द ओरिजिनल पर्पस. और जो बिल का ओरिजिनल पर्पस था, जिस कारण ये बिल पास किया गया था, उसका पर्पस डिफीट हो गया. नाउ फॉर्मेशन ऑफ पॉलिटिकल एसोसिएशंस, एक कारण ये भी था. मच बिफोर द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस, अ नंबर ऑफ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस वर फॉर्म्ड इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री. इंडियन नेशनल कांग्रेस बनने से बहुत पहले कुछ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बन गई थी अलग अलग पार्ट्स में कंट्री के. पॉपुलर अमंग द रीजनल पॉलिटिकल एसोसिएशंस वर, अब वो कौन से थे एसोसिएशंस, द पूना सार्वजनिक सभा 1870 बाय जस्टिस रानाडे, मद्रास महाजन सभा 1884 एंड बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन 1885. However, the most important organization during this period was the Indian National Association, formed in Calcutta in 1876 by Surendranath Banerjee. Aur in sab organizations mein jo sabse important organization thi, wo thi Indian National Association, jo ki Surendranath Banerjee ne banayi thi. It was a forerunner of the Indian National Congress, formed in 1885. इसके बाद ही 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म हुई. द फॉर्मेशन ऑफ आईएनसी, व्हाट्स दिस आईएनसी, अ स्ट्रांग नीड फॉर एन ऑल इंडिया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एजुकेटेड पीपल वाज बीइंग फेल्ट. अब उस टाइम पे ऑल इंडिया ऑर्गेनाइजेशन, एक एजुकेटेड लोगों की एक ऑर्गेनाइजेशन बनने की बहुत जरूरत महसूस होने लगी थी. इन दिसंबर 1885, 72 delegates from all over the country met at Bombay. Bombay mein 72 delegates mile, puri country, charo taraf har, all over the country, from all over the country, 72 delegates came to Bombay and formed the Indian National Congress. Aur uske baad kya hua, Indian National Congress ka formation hua. The early leadership, Dadabhai Naroji, Feroz Shah Mehta, Bahruddin Tayabji, among others, was largely from Bombay and Calcutta. Dadabhai Naroji was a businessman. Ab Dadabhai Naroji kya the? He was a businessman and publicist settled in London. Wo London mein settled the. He had also been a member of the British Parliament. Aur jo Dadabhai Naroji the, wo British Parliament ke member bhi reh chuke the. He guided the young nationalists. Aur unhone yahan India aake jo young nationalists the India ke, unko guidance di. Objectives of the Indian National Congress. Ab Indian National Congress jab form hua to iske objectives kya the?
The main objectives of the Indian National Congress were to collect all those opinions concerning society which were properly deliberated on by the educated Indians, to protect and enhance the feeling of unity among all Indians without distinction on the basis of caste, religion and province. Caste, religion or province ke caste distinction ya religious distinction in sabko alag rakh ke एक यूनिटी जो इंडिया की जो यूनिटी थी उसको प्रोटेक्ट करना, टू प्रमोट पर्सनल इंटीमेसी एंड फ्रेंडशिप अमंग दोज पीपल फ्रॉम एवरी पार्ट ऑफ इंडिया हु वर सिंसियरली डिवोटेड टू द वेलफेयर ऑफ इंडिया, और जो लोग इंडिया के वेलफेयर के लिए काम कर रहे थे उनके साथ पर्सनल इंटीमेसी बनाना, फ्रेंडशिप करना उनसे, टू फिक्स अप दोज एम्स एंड मीन्स विच वर टू बी अडॉप्टेड बाई इंडियन पॉलिटिशियंस फॉर द वेलफेयर ऑफ इंडिया. Thus, the Congress started functioning as an All India organization from 1885. अब Indian National Congress ने 1885 से as All India organization काम करना शुरू किया with very modest objectives. इनके objectives इसका जो था वो बहुत modest था. Indian National Movement Phase 1. जो इंडियन नेशनल मूवमेंट था उसका फेज वन कब से कब तक था? 1885 टू 1905. द मॉडरेट्स. अ न्यू एरा इन द पॉलिटिकल लाइफ ऑफ इंडिया बिगैन विद द फाउंडेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस इन 1885. 1885 में जब इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म हुआ और इसने काम करना शुरू किया तो एक नया एरा पॉलिटिकल लाइफ में इंडिया में स्टार्ट हुआ. The Indian National Congress was founded by A.O. Hume. किसने फाइन किया था इंडियन नेशनल कांग्रेस? A.O. Hume, a retired Indian civil service officer. Its first session was held on 28 December 1885. पहला सेशन 28 December 1885 को हुआ इसका, and Vomesh Chandra Banerjee was elected as its president. उसका प्रेसिडेंट किसको इलेक्ट किया गया? W.C. Banerjee, Vomesh Chandra Banerjee. The first phase of the freedom movement was confined only to educated classes. और इसका जो freedom movement का जो पहला phase था वो केवल कहाँ तक सीमित था? Educated classes तक. The Indian National Congress submitted their grievances in the form of prayers and petitions. The early demands of the Indian National Congress include, जो Indian National Congress की early demands थी वो क्या थी? Increased participation in the legislative assembly. Legislative assembly में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन हो. देन इंडियनाइजेशन ऑफ द सिविल सर्विस, सिविल सर्विसेज का इंडियनाइजेशन, रिडक्शन ऑफ मिलिट्री एक्सपेंडिचर एंड टैक्स बर्डन, एंड प्रोवाइडिंग मोर फंड्स फॉर एजुकेटिंग इंडियंस, इंडियंस को एजुकेट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फंड प्रोवाइड करना. दे डिड नॉट डिमांड इंडिपेंडेंस इन द अर्ली स्टेजेस ऑफ द फ्रीडम मूवमेंट. जो फ्रीडम मूवमेंट के पहले के स्टेजेस थे उसमें उन्होंने इंडिपेंडेंस की डिमांड नहीं की. मोस्ट ऑफ दीज अर्ली कांग्रेसमैन बिलीव्ड इन कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स एंड वर हम्बल एंड माइल्ड इन देयर क्रिटिसिज्म ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट. और जो अर्ली कांग्रेसमैन थे इंडियन नेशनल कांग्रेस में वो कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स को बिलीव करते थे, और जो क्रिटिसाइज, अगर वो क्रिटिसाइज भी करते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट का तो बहुत एक हम्बल, बड़े माइल्ड तरीके से करते थे. दे वर नोन एज द मॉडरेट्स. इनको क्या कहा गया? मॉडरेट्स. दीज अर्ली नेशनलिस्ट लीडर्स रिकग्नाइज द वैल्यू ऑफ द फ्रीडम ऑफ प्रेस एंड स्पीच, द राइट टू ऑर्गेनाइज पब्लिक एंड पॉलिटिकल बॉडीज, एंड देयरफॉर अपोज्ड ऑल अटेम्प्ट्स टू कर्टेल देम. Working within the constitutional limits, it tried to awaken and organize Indian public opinion. क्योंकि वो constitutional limits में ही काम करते थे तो उन्होंने क्या कोशिश की कि Indian public opinion को awaken करें और उसको organize करें. It attempted to arouse the political consciousness and the national spirit of the Indians and to educate and unite them on political questions. क्योंकि वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट्स तक ही, उनके एक लिमिट थी, कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट्स में ही काम करते थे. नाउ लिमिटेशंस ऑफ द मॉडरेट डिमांड्स. मॉडरेट डिमांड्स की लिमिटेशंस क्या थी? अप टू 1905 देयर वाज नो फंडामेंटल डिपार्चर इन दीज
aims of the Congress. The moderates had firm faith in the British sense of justice and fair play. Hence, they continued with prayers and petitions. अब जो early congressmen थे, जो moderates थे, जिनको moderates कहा जाता था, वो उनको एक firm faith था British के sense of justice पे और उनको लगता था कि they play very fair. The British, however, turned a deaf ear to the requests of the Congress. लेकिन जो ब्रिटिश था, ब्रिटिश थे, वो कांग्रेस की जो डिमांड्स होते थे, जो रिक्वेस्ट होते थे, वो उसको सुनते नहीं थे. They had a deaf ear to it. The indifference of the British and the continued economic exploitation and impoverishment of the country made the Indian nationalists realize that the British government was not sincere and just. Therefore, they gradually lost faith in it. अब जब लोगों ने देखा, जब ये कांग्रेसमैन जो मॉडरेट्स थे, इन्होंने देखा कि ब्रिटिश कोई ध्यान नहीं देते हैं उनके रिक्वेस्ट पे और इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन करते जा रहे हैं, तो जो इंडियन नेशनलिस्ट थे उनको रियलाइज़ हुआ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो सिंसियर नहीं है और जस्टिफाइड नहीं है. इसलिए वो धीरे धीरे अपना फेथ खोते गए ब्रिटिश पे. द रेडिकल फेज ऑफ कांग्रेस. अब कांग्रेस का रेडिकल फेज 1905 टू 1919. बाय द 1890s द पॉलिटिकल स्टाइल ऑफ द कांग्रेस बिगैन टू बी क्वेश्चन बाय मेनी इंडियंस. अब 1890s तक जो पॉलिटिकल स्टाइल था कांग्रेस का, कांग्रेस के काम करने का, उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क आने लगा. इंडियंस उस पर क्वेश्चन करने लगे. मैनी न्यू लीडर्स इमर्ज्ड ऑन द सीन. अब बहुत और नए लीडर्स आए. बिपिन चंद्र पाल फ्रॉम बंगाल, बाल गंगाधर तिलक फ्रॉम महाराष्ट्र एंड लाला लाजपत राय फ्रॉम पंजाब वर द प्रोमिनेंट फिगर्स अमंग न्यू लीडर्स. ये सब न्यू लीडर्स आए. दीज लीडर्स वॉन्टेड टू एक्सप्लोर मोर एक्सट्रीम ऑब्जेक्टिव्स एंड मेथड्स. अभी जो नए लीडर्स आए थे, ये और एक्सट्रीम ऑब्जेक्टिव्स और मेथड्स को ट्राई करना चाहते थे. They thought that the Congress was engaged in the politics of prayer till then. उनको लगा, वो सोचते थे कि ये जो नए लीडर्स आए थे, ये सोचते थे कि जो कांग्रेस है वो पॉलिटिक्स ऑफ प्रेयर्स में ही एंगेज्ड है. They thought that people should not rely on good intentions of the British and instead they should work on their own strength towards Swaraj. और सेल्फ रूल. स्वराज का मतलब होता है सेल्फ रूल. और उनको क्या लग रहा था, जो नए लीडर्स आए थे, वो उनका मानना था कि जो ब्रिटिश के अच्छे इंटेंशंस अगर ब्रिटिश दिखाती है तो उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए, बल्कि अपनी जो अंदर की स्ट्रेंथ है, अपनी जो ताकत है, उस पर वर्क करना चाहिए. तिलक गेव फेमस स्लोगन. जो बाल गंगाधर तिलक थे, उन्होंने एक बहुत फेमस उनका स्लोगन है, फ्रीडम इज माई बर्थ राइट And I shall have it. स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम उसे लेकर रहेंगे. So this was the slogan by बाल गंगाधर तिलक and he is लाला लाजपत राय. Okay children, लाल बाल पाल, the three radical leaders and the partition of Bengal 1905. तो अब हम पढ़ते हैं जो तीन radical leaders थे, लाल बाल पाल, इनके बारे में और पार्टीशन ऑफ बंगाल के बारे में. इन 1905 बंगाल वॉज डिवाइडेड इंटू टू सेपरेट प्रोविंसेस ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस बाय द वॉइसरॉय ऑफ इंडिया लॉर्ड कर्जन. उस टाइम पे इंडिया के वॉइसरॉय थे लॉर्ड कर्जन. और ये जो पार्टीशन हुआ बंगाल का 1905 में टू सेपरेट प्रोविंसेस में, ये किस पे हुआ, किस बेसिस पे? प्रिटेक्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस, कि जिससे कि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस हो. द रियल पर्पस वॉज हाउएवर टू वीकन फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म इन बंगाल. लेकिन जो रियल पर्पस क्या था, ब्रिटिश का रियल पर्पस क्या था, कि जो नेशनलिज्म की फीलिंग जागी थी बंगाल में, उसको कमजोर करना. देन वन ऑफ द मेन बेस्टन्स ऑफ द इंडियन नेशनल मूवमेंट. It was also aimed at dividing the Hindus and Muslims along the communal lines. और Hindus और Muslims को भी divide करने का एक aim था उनका.
The partition of Bengal angered people all over India. Bengal के partition से जो इंडिया में चारों तरफ जितने भी लोग थे all over India एक गुस्सा फैल गया था. Hundreds of meetings were held in Bengal and elsewhere as a sign of protest. लोग protest करने उतर गए थे सड़कों पे. Thus, contrary to what the British had imagined, the partition of Bengal gave a boost to freedom struggle. British ने ऐसा कुछ सोचा नहीं था कि ऐसा होगा और ये जो पार्टीशन हुआ बंगाल का इसने फ्रीडम स्ट्रगल को और ज़्यादा बढ़ा दिया. सी लॉर्ड कर्जन देन वॉइसरॉय ऑफ इंडिया. रविंद्रनाथ टैगोर लेड द प्रोटेस्ट मूवमेंट अगेंस्ट द पार्टीशन ऑफ बंगाल. अब रविंद्रनाथ टैगोर ने क्या किया, उन्होंने लीड किया था प्रोटेस्ट मूवमेंट अगेंस्ट, किसके अगेंस्ट, बंगाल के पार्टीशन के अगेंस्ट. द डे ऑफ द पार्टीशन वॉज ऑब्जर्व एज द डे ऑफ मॉर्निंग, दुख का दिन मनाया जाए, शोक दिवस मनाया गया था जिस दिन बंगाल का पार्टीशन हुआ. वंदे मातरम अ सॉन्ग रिटन बाय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बिकेम पॉपुलर एंड एनकरेज्ड अ सेंस ऑफ सॉलिडरिटी. उसी टाइम पे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने जो हमारा नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम वो लिखा था. Now, impact of partition and the anti-partition movement, Swadeshi and boycott movement. अब इस partition का, जो बंगाल का partition हुआ था, इसका क्या impact पड़ा और anti-partition movement क्या था? Means Swadeshi and boycott movement. In protest, the Indians started the Swadeshi movement on 7th August 1905. 7th August 1905 को Indians ने एक protest निकाला स्वदेशी मूवमेंट के रूप में, किसके अगेंस्ट, इस पार्टीशन के अगेंस्ट. दिस मूवमेंट इंक्लूडेड द बॉयकॉट ऑफ ब्रिटिश गुड्स एंड प्रमोशन ऑफ इंडियन गुड्स. ये पार्टीशन का ही इम्पैक्ट था जिससे कि ये प्रोटेस्ट जागा. और इस मूवमेंट में क्या हुआ था, जो ब्रिटिश गुड्स थे, ब्रिटिश के जो जितने भी गुड्स थे उसका बॉयकॉट और जो स्वदेशी हमारी अपने इंडियन गुड्स थे उसका प्रमोशन. Later, Swadeshi and boycott of foreign goods became the chief forms of agitation followed by the Congress. See, Swadeshi and boycott movement in Bengal. The two movements were instrumental in the establishment of textile mills, national banks, chemical works and insurance companies. Ab ye jo do movement aaye, Swadeshi movement aur boycott of English goods, इससे क्या हुआ, टेक्सटाइल मिल्स इस्टेब्लिश हुई, नेशनल बैंक्स बने, केमिकल वर्क्स, क्योंकि सब कुछ जो अपना अपने कंट्री में बनी हुई चीज़ या अपने कंट्री में जो भी चीज़ें थी, स्वदेशी गुड्स जो बनाए जाने थे उसके लिए मिल्स लगे, फैक्ट्रीज लगी, इंश्योरेंस कंपनीज बनी, बैंक्स बने. वॉलंटियर्स डिलीवर्ड स्वदेशी गुड्स एट द डोर स्टेप्स ऑफ एवरी हाउस होल्ड. वॉलंटियर्स जो थे इस मूवमेंट के, उन्होंने घर घर जाकर स्वदेशी चीज़ों का, स्वदेशी चीज़ें सबके घरों में बांटी. द मूवमेंट स्प्रेड टू ऑल क्लासेस एंड ग्रुप्स ऑफ पीपल. सभी क्लास में, सभी ग्रुप्स में ये मूवमेंट फैल गया था. इवन वेमेन बिकेम पार्टिसिपेंट्स इन द मूवमेंट. इस मूवमेंट में वेमेन्स ने भी पार्टिसिपेट किया. द मोस्ट एक्टिव पार्टिसिपेशन केम फ्रॉम स्कूल बॉयज एंड कॉलेज स्टूडेंट्स. और सबसे बड़ा जो पार्टिशन था, मेन कॉन्ट्रीब्यूशन किनका था, स्कूल गोइंग बॉयज और जो कॉलेज स्टूडेंट्स थे उनका. द गवर्नमेंट अडॉप्टेड रिप्रेसिव मेजर्स टू क्रश द एजिटेशन. अब ब्रिटिश ने रिप्रेसिव मेजर्स लिए इस एजिटेशन को क्रश करने के लिए, स्पेशली अगेंस्ट द स्टूडेंट्स. Processions and meetings were banned and leaders were imprisoned without trail. Without trail, जो leaders थे उनको बंदी बना लिया जाता था और processions पे ban लगा दिया गया, meetings और processions पे ban लगा दिया गया, रोक लगा दी गई. तिलक was sentenced to 6 years of rigorous तिलक वॉज सेंटेंस टू 6 years ऑफ रिगरस इम्प्रिजनमेंट. बाल गंगाधर तिलक को 6 years के लिए जेल में डाल दिया गया. नेक्स्ट कम्स द फॉर्मेशन ऑफ मुस्लिम लीग 1906. इन 1906 द ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉज सेट अप अंडर द लीडरशिप ऑफ आगा खान, नवाब सलीमुल्ला ऑफ ढाका एंड नवाब मोहसिनुल मुल्क
इनके लीडरशिप में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनी. द लीग सपोर्टेड द पार्टीशन ऑफ बंगाल, अपोज्ड द स्वदेशी मूवमेंट एंड डिमांडेड स्पेशल सेफगार्ड्स फॉर मुस्लिम्स एंड सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर देम. अब ये जो लीग बनी थी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, इसने पार्टीशन को सपोर्ट किया और स्वदेशी मूवमेंट का विरोध किया. दिस लेड टू कम्युनल डिफरेंसेस बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स. यहां से हिंदूज एंड मुस्लिम्स में कम्युनल डिफरेंस आ गया. मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स ऑफ 1909. क्या था ये मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म? टू प्लीज द मॉडरेट्स एंड टू विन ओवर द मुस्लिम्स, the government passed the Government of India Act of 1909. अब जो moderates थे, जो कि British के हिसाब से ही काम करते थे, और जो Muslims थे उनको please करने के लिए government ने एक Government of India Act 1909 pass किया, also known as the Morley Minto Reforms. इसको Morley Minto Reforms के नाम से भी जाना जाता है. Legislative councils were reorganized and a system of indirect elections was introduced for the first time. But a very limited number of voters could vote. Lekin isme voting bahut limited number of voters nahi ki. Most importantly, separate electorates were allocated to Muslims. Muslims ne separate electorates ki mang ki thi to unko wo bhi de diya gaya tha. That is, some seats were reserved for Muslims and only they could stand for elections or vote from there. उनके लिए, मुस्लिम्स के लिए एक सेपरेट कुछ सीट्स रखी गई थी और जो मुस्लिम इलेक्शंस में वो वोट वहीं से कर सकते थे, जिस जगह पे वहाँ उनके लिए रिजर्व थी सीट. This was done in the name of protecting the Muslim minority. और मुस्लिम माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट करने के नाम पे ये किया जा रहा. However, this act made no reference to representative government. The Lucknow Pact, 1916 का जो Lucknow Pact था, as important step forward in achieving Hindu-Muslim unity was the Lucknow Pact in 1916. हिंदू मुस्लिम यूनिटी को अचीव करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप लिया गया था. दैट वाज द लखनऊ पैक्ट इन 1916. एंटी ब्रिटिश फीलिंग्स वर जनरेटेड अमंग द मुस्लिम्स फॉलोइंग अ वॉर बिटवीन ब्रिटेन एंड टर्की विच ओपन्ड द वे फॉर कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग यूनिटी. अब एंटी ब्रिटिश फीलिंग्स जनरेट की जा रही थी मुस्लिम्स के में, जिससे कि और फॉलोइंग उससे क्या हुआ, उसके साथ ही एक वॉर भी हुआ ब्रिटेन और टर्की में, जिसने कि कांग्रेस के दरवाजे खोल दिए मुस्लिम लीग और कांग्रेस की यूनिटी के लिए. बोथ द कांग्रेस एंड द मुस्लिम लीग हेल्ड सेशंस एट लखनऊ इन 1916. अब क्या हुआ, 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने मिलकर एक सेशन ऑर्गेनाइज किया लखनऊ में. द कांग्रेस एक्सेप्टेड द सेपरेट इलेक्टोरेट्स and both organizations jointly demanded dominion status for the country. अब कांग्रेस ने मुस्लिम्स का ये एक्सेप्ट कर लिया था, जो उन्होंने रिक्वेस्ट किया था सेपरेट इलेक्टोरेट का, और दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने जॉइंटली एक स्टेटस फॉर द डोमिनियन स्टेटस की मांग की कंट्री के लिए, अपनी कंट्री इंडिया के लिए. ग्रोथ ऑफ मास नेशनलिज्म. लोगों में नेशनलिज्म का ग्रोथ कैसे हुआ, मास नेशनलिज्म का ग्रोथ कैसे हुए? आफ्टर 1919 द स्ट्रगल अगेंस्ट ब्रिटिश रूल ग्रेजुअली बिकेम अ मास मूवमेंट. अब 1919 के बाद जो स्ट्रगल ब्रिटिश के अगेंस्ट, ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट जो स्ट्रगल था, वो एक मास मूवमेंट बन गया था, सभी में फैल गया था. Most of the sections of the society, such as peasants, tribals, students, women, and some factory workers, joined the struggles. In sabhi ne struggle ko join kiya. Even some business groups started supporting the Congress in 1920s. 1920s mein kuch business groups ne bhi Congress ko support karna shuru kar diya. Let us now discuss some of the reasons for the movement evolving on a larger scale. Ab kuch reasons hum yahan padhte hain, जिसने कि इस मूवमेंट को एक लार्ज स्केल पे लाके खड़ा कर दिया था. द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हैड अ सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट ऑन द इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिचुएशन इन इंडिया. वर्ल्ड वॉर फर्स्ट
जो हुआ था उसका एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट हुआ था इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन इंडिया में जो हुआ था. द ह्यूज राइज इन डिफेंस एक्सपेंडिचर लेड द गवर्नमेंट टू इंक्रीज टैक्सेस. अब जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो डिफेंस पे एक्सपेंडिचर हुआ था, खर्चा हुआ था, उसने गवर्नमेंट को टैक्सेस बढ़ाने पे मजबूर कर दिया. द डिमांड्स फॉर वॉर सप्लाईज ऑल्सो इंक्रीज सब्सिटेंटली. दिस रिजल्टेड इन शार्प राइज इन द प्राइसेस ऑफ गुड्स. और गुड्स के प्राइस अचानक से बढ़ गए. इट्स क्रिएटेड डिफिकल्टीज फॉर द कॉमन पीपल. और कॉमन पीपल को, कॉमन लोगों के लिए बहुत बड़ी मुश्किल का कारण बन गया. इंडियन बिजनेस ग्रुप्स रीप्ड ह्यूज बेनिफिट्स फ्रॉम द सिचुएशन. अब इस सिचुएशन के चलते जो इंडियन बिजनेस ग्रुप्स थे उनको बहुत फायदा हुआ. दे बिकेम द मेजर सप्लायर्स ऑफ मोस्ट ऑफ द आइटम्स नीडेड ड्यूरिंग द वॉर. अब वॉर में जो चीज़ें चाहिए होती थी उसके लिए, जो आइटम्स चाहिए होते थे उसके, ये मेजर सप्लायर्स बन गए. कौन? इंडियन बिजनेस ग्रुप्स जो थे. इंडियन बिजनेस प्रॉस्पर्ड एंड इंडियन इंडस्ट्रीज एक्सपैंडेड ड्यूरिंग द वॉर. और वॉर के टाइम पे इंडियन बिजनेस ने भी बहुत तरक्की की और जो इंडियन इंडस्ट्रीज थे वो भी एक्सपैंड हुए. द बिजनेस ग्रुप स्टार्टेड डिमांडिंग मोर फैसिलिटीज. द ब्रिटिश नीडेड टू एक्सपैंड देयर आर्मी. अब ब्रिटिश को अपनी आर्मी को एक्सपैंड करने की जरूरत पड़ी. विलेजर्स वर फोर्स्ड टू जॉइन द ब्रिटिश आर्मी. जो विलेजर्स थे, गांव के लोग, उनको ज़बरदस्ती ब्रिटिश आर्मी ज्वाइन करने के लिए फोर्स किया जा रहा था. मोस्ट ऑफ द विलेजर्स रिजेंटेड द आइडिया ऑफ फाइटिंग फॉर एन एलियन कॉज. बहुत सारे विलेजर्स ने मना किया. मैनी सोल्जर्स हु रिटर्न फ्रॉम अब्रॉड आफ्टर द वॉर कुड सी द रॉन्ग्स बींग डन बाई कलोनियल रूलर्स इन अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड एज वेल. द रशियन रेवोल्यूशन टुक प्लेस इन 1917. अब 1917 में क्या हुआ? रशियन रेवोल्यूशन. न्यूज ऑफ पीजेंट्स एंड वर्कर्स स्ट्रगल्स एंड आइडियाज ऑफ सोशलिज्म सर्क्यूलेटेड वाइल्डली विच इंस्पायर्ड इंडियन नेशनलिस्ट. अब जो पीजेंट्स वर्कर्स के स्ट्रगल्स थे और जो आइडियाज थे उनके सोशलिज्म के, वो वर्ल्ड वाइड फैल गए, बहुत तेजी से सर्कुलेट हुए चारों तरफ, जिससे कि इंडियन नेशनलिस्ट जो थे वो बहुत इंस्पायर हुए. Emergence of Mahatma Gandhi. Gandhiji arrived in India in 1915. India mein Gandhiji kab aaye? He arrived in 1915. Mahatma Gandhi. It was largely due to him that the national movement turned into a genuine mass movement. Aur Gandhiji ki wajah se hi ye jo national movement chal raha tha ye ek mass movement mein badal gaya. Before coming to India, he had practiced law for about 20 years in South Africa. India aane se pehle unhone law ki practice ki thi South Africa mein. Kitne years ke liye? For about 20 years. There he struggled to improve the conditions of Indians. Wahan ke Indians ki condition ko improve karne ke liye wahan bhi unhone struggle kiya. Treated shabbily by the racist white regime. वहाँ ब्लैक एंड व्हाइट का जो डिफरेंस था, जो शैबली ट्रीट किया जाता था ब्लैक्स को वाइट्स द्वारा, उसके अगेंस्ट स्ट्रगल किया था महात्मा गांधी ने. टू अचीव द एंड्स ऑफ दिस स्ट्रगल ही इवॉल्व द टेक्निक ऑफ सत्याग्रह और पीसफुल नॉन वायलेंट एजिटेशन. और इस, ये जो इंडिया में जो स्ट्रगल चल रहा था उसको अचीव करने के लिए यहाँ किस टेक्निक को अपनाया गांधी जी ने? सत्याग्रह या नॉन वायलेंट एजिटेशन. In India, he spent his first few years traveling all over the country. शुरू के कुछ साल तो इंडिया में आके वो चार कंट्री के हर पार्ट में जाके विजिट किया उन्होंने. He established the Sabarmati Ashram at Ahmedabad. अहमदाबाद में साबरमती आश्रम बनाया. He organized successful सत्याग्रह campaigns in support of the indigo cultivators of Champaran. चंपारण में जो indigo cultivators थे उनके लिए एक सक्सेसफुल सत्याग्रह कैंपेन ऑर्गेनाइज किया. नाउ दिस इज द साबरमती आश्रम जो विच गांधी जी बिल्ट. की फीचर्स ऑफ गांधी जीज एंटी कलोनियल स्ट्रगल. अब गांधी जी का जो एंटी कलोनियल स्ट्रगल था उसके कुछ की फीचर्स थे. क्या थे वो? सत्याग्रह वॉज अ नोवेल मेथड ऑफ प्रोटेस्ट बेस्ड ऑन द आइडियाज ऑफ ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस. ट्रूथ मतलब सत्य एंड non-violence means ahimsa. According to Gandhiji, it is not the physical force but the moral force
that can make a satyagrahi winner in the battle against an oppressive and unjust regime. गांधी जी का मानना था कि वो फिजिकल फोर्स नहीं होता, फिजिकल फोर्स से कुछ नहीं होता, लेकिन अगर मॉरल फोर्स है तो वो एक सत्याग्रही को जीतवा सकता है. किस बैटल को? जो अनजस्टिस के खिलाफ जो बैटल है उससे जीत सकता है एक सत्याग्रही. पीसफुल नॉन कोऑपरेशन वॉज अनदर इम्पॉर्टेंट मीन्स ऑफ प्रोटेस्ट अगेंस्ट ब्रिटिश इनजस्टिस. इन हिज ओपिनियन द ब्रिटिश कुड नॉट स्टे इन इंडिया इफ इंडियन स्टॉप्ड कोऑपरेटिंग विद द गवर्नमेंट. गांधी जी का मानना था कि ब्रिटिश इंडिया में रह ही नहीं सकते हैं अगर इंडियंस ने उनके साथ कोऑपरेट करना या उनके गवर्नमेंट के साथ कोऑपरेट करना बंद कर दिया तो. गांधी जी सेड दैट हिंदू मुस्लिम यूनिटी वॉज एसेंशियल फॉर इंडिया टू अटेन फ्रीडम. फ्रीडम पाने के लिए गांधी जी कहते थे कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो है वो बहुत ज़रूरी है. ही सपोर्टेड द खिलाफत मूवमेंट अमंग द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया इन सपोर्ट ऑफ द टर्किश खिलाफत. गांधी जी ऑल्सो इंसिस्टेड दैट सोशल रिफॉर्म्स बी मेड अ पार्ट ऑफ द फ्रीडम स्ट्रगल. ही लेड अ क्रूसेड टू रूट आउट सोशल इवल्स लाइक अनटचेबिलिटी. अनटचेबिलिटी के खिलाफ भी उन्होंने बहुत सारे स्ट्रगल्स किए. फॉलोइंग द फंडामेंटल आइडियल्स ऑफ द स्वदेशी मूवमेंट गांधी जी इनिशिएटेड अ कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम फॉर द इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट ऑफ इंडियन विलेजर्स. अब फंडामेंटल आइडियाज स्वदेशी मूवमेंट के फंडामेंटल आइडियाज को फॉलो करते हुए गांधी जी ने क्या इनिशिएट किया? एक कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम इनिशिएट किया इंडियन विलेजर्स के अपलिफ्टमेंट के लिए. ही बिलीव्ड दैट खादी, खादी क्या होता है? होम स्पन क्लॉथ would make the poor self-reliant. And All India Spinners Association, All India Spinners Association, जो spinning करते हैं, was set up and Khadar Bhandars were set up in different parts of country. और इसके लिए पहले तो All India Spinners Association form किया और Khadar Bhandars जो थे वो अलग अलग parts में country के set up कर दिए गए. Khadar से खादी, खादी के कपड़े बनते थे. इवेंट्स लीडिंग अप टू द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. अब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो हुआ उसके लिए कौन कौन से इवेंट जिम्मेदार हैं? द रॉलेट सत्याग्रह 1919. द ब्रिटिश पास द रॉलेट एक्ट इन 1919. द एक्ट गेव स्पेशल पास टू द पुलिस एंड कर्ब्ड सम फंडामेंटल राइट्स सच एज द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. अब ब्रिटिश ने रॉलेट एक्ट पास किया था 1919 में और ये एक्ट, इस एक्ट ने कुछ स्पेशल पास दिए पुलिस को, लेकिन जो कुछ फंडामेंटल राइट्स भी, जो जैसे कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन था, वो ले लिया गया, वो लोगों से ले लिया गया. गांधी जी कॉल्ड फॉर अ नेशन वाइड प्रोटेस्ट अगेंस्ट द रॉलेट एक्ट. गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट वर्ल्ड वाइड, नेशन वाइड एक प्रोटेस्ट कॉल किया. गांधी जी यूज नॉन वायलेंट मीन्स ऑफ मास प्रोटेस्ट. उनका जो तरीका था प्रोटेस्ट का वो मास प्रोटेस्ट होता था लेकिन नॉन वायलेंस के तहत. ही आस्क्ड द इंडियन पीपल टू ऑब्जर्व 6 अप्रैल 1919 एज अ डे ऑफ नॉन वायलेंट अपोजिशन टू दिस एक्ट एज अ डे ऑफ ह्यूमिलिएशन एंड प्रेयर. एज अ डे ऑफ ह्यूमिलिएशन एंड प्रेयर and hartal prarthna sabhas were organized and peaceful demonstrations were carried out. Is day ko, is act ke against humiliation and prayer ka day mana jane laga and hartal prarthna sabhas, gandhi ji ne hartal prarthna sabhas organize kiya aur peaceful demonstrations hue. satyagrah sabhas were organized in many parts of the country to mobilize people. और लोगों को मोबिलाइज करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए सत्याग्रह सभाज का भी आयोजन किया गया. द रॉलेट सत्याग्रह वॉज द फर्स्ट मेजर मास मूवमेंट विच स्प्रेड टू ऑलमोस्ट ऑल पार्ट्स ऑफ द कंट्री. जो पहला मेजर मास मूवमेंट था वो था रॉलेट सत्याग्रह. नाउ द जलियांवाला बाग मैसेकर. जो जलियांवाला बाग में मैसेकर हुआ था उसके बारे में पढ़ते हैं. जनरल डायर in Amritsar ordered to open fire on peaceful demonstrators on the day of Baisakhi, April 13, 1919. General Dyer ne Amritsar mein
ओपन फायर का ऑर्डर कर दिया था किस पे, जो पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे लोग उन पे, और वो भी किस दिन, बैसाखी वाले दिन, April 13, 1919. थाउजेंड्स ऑफ पीपल डाइड इन द जलियांवाला बाग मैसेकर. देयर वॉज ह्यूज क्रिटिसिज्म ऑफ द इंसिडेंट बोथ बाई इंडियंस एंड बाई यूरोपियंस. इंडियंस और यूरोपियंस दोनों ने ही इसका क्रिटिसाइज किया, ये जो एक्ट हुआ था, ये जो मैसेकर हुआ था, इसको क्रिटिसाइज किया. टैगोर इवन रेनाउंस्ड हिज नाइटहुड टू प्रोटेस्ट इन प्रोटेस्ट अगेंस्ट द बार्बरिक एक्ट. अनदर मेजर एस्पेक्ट ऑफ द रॉलेट सत्याग्रह वॉज दैट बोथ हिंदू एंड मुस्लिम्स पार्टिसिपेटेड ऑन अ लार्ज स्केल. और ये जो रॉलेट सत्याग्रह का एक मेजर एस्पेक्ट ये भी था कि हिंदूज और मुस्लिम्स ने इस पर लार्ज स्केल में पार्टिसिपेट किया. गांधीजी ऑलवेज बिलीव दैट इंडिया वॉज अ कंट्री ऑफ ऑल इट्स पीपल, हिंदूज मुस्लिम्स सिख्स एंड पीपल फॉलोइंग अदर रिलीजन. नाउ द खिलाफत एजिटेशन 1920. इन 1920 द ब्रिटिश इम्पोज्ड अ हार्श ट्रीटी ऑन द खिलाफा ऑफ टर्की. 1920 में ब्रिटिश ने एक बहुत ही हार्श ट्रीटी किसके ऊपर डाली थी, खिलाफा टर्की. द इंडियन मुस्लिम्स वर फॉर द आइडिया ऑफ खिलाफाज कंट्रोल ओवर ट्रेडिशनल सेक्रेट प्लेसेस ऑफ इस्लाम इन द ओटोमन एम्पायर. मोहम्मद अली एंड शौकत अली, द लीडर्स ऑफ द खिलाफत एजिटेशन, वॉन्टेड टू स्टार्ट अ फुल फ्लेज्ड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. जो खिलाफत एजिटेशन के लीडर्स थे मोहम्मद अली और शौकत अली, वो क्या चाहते थे, एक फुल फ्लेज्ड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. देयर कॉल वॉज सपोर्टेड बाई गांधी जी, और उनके इस कॉल को गांधी जी ने सपोर्ट किया. द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920 to 1922. The launching of the non-cooperation movement was approved by the Indian National Congress at the Nagpur session in December 1920. अब December 1920 को non-cooperation movement का जो launch होना था वो Indian National Congress ने approve कर दिया. Mahatma Gandhi was elected as the president of the Congress party. और कांग्रेस पार्टी का लीडर किसको बनाया गया, महात्मा गांधी को. ही बिगैन बाय अनाउंसिंग हिज प्लान टू बिगिन द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अगेंस्ट द गवर्नमेंट. और उन्होंने इस पद को संभाला क्या कहते हुए कि एक प्लान अनाउंस किया नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत का. सिग्निफिकेंस ऑफ द मूवमेंट, अब इस मूवमेंट का सिग्निफिकेंस क्या था. द मूवमेंट वॉज मार्क्ड बाय गांधी जी गिविंग अप हिज टाइटल ऑफ केसरे हिंद. अब इस मूवमेंट को कैसे स्टार्ट किया, गांधी जी ने अपना जो टाइटल, उनको जो टाइटल केसरे हिंद का टाइटल मिला था उसको वापस दे दिया. टैगोर गेव अप हिज नाइटहुड, जो टैगोर का नाइटहुड था वो उन्होंने वापस कर दिया. द मूवमेंट एडवोकेटेड द सरेंडर ऑफ टाइटल्स एंड ऑनररी पोजिशंस, रेजिग्नेशन ऑफ मेंबरशिप फ्रॉम द लोकल बॉडीज, बॉयकॉट ऑफ कोर्ट्स, गवर्नमेंट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एंड फॉरेन गुड्स. सब चीज़ों का बॉयकॉट, और जो ऊंचे ऊंचे अच्छे ऑनररी पोजीशंस थी जिनको दी गई थी उसको सरेंडर करना. इट ऑल्सो एडवोकेटेड फॉर द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ नेशनल स्कूल्स, कॉलेजेस एंड प्राइवेट पंचायत कोर्ट्स एंड टू पॉपुलराइज स्वदेशी गुड्स एंड खादी. नेशनल स्कूल्स सच एज काशी विद्यापीठ इन बिहार, National schools such as the Kashi Vidyapeeth, the Bihar Vidyapeeth and the Jamia Millia Islamia were set up. National schools set up hue Kashi Vidyapeeth, Bihar Vidyapeeth aur Jamia Millia Islamia. All the prominent leaders of the country gave up their lucrative legal practice. Legal practice ko unhone tyag diya and the legislatures were boycotted. No leader of the Congress came forward to contest the elections for the legislatures. Legislatures ke jo elections the usko contest karne ke liye koi bhi Congress ka leader samne nahi aaya. Villagers resisted paying tax. Villagers ne mana kar diya tax pay karne se. This all was against the British government. Withdrawal of the movement. Ab is movement ka withdrawal. The non-cooperation movement was abruptly called off on 11th February 1922 by Gandhiji following the Chauri Chaura incident in Gorakhpur, UP. Ab non-cooperation movement ko achanak se beech mein hi Gandhiji ne call off kar liya 11th February 1922 ko.
फॉलोइंग द चौरी चौरा इंसिडेंट, जो चौरी चौरा गोरखपुर में इंसिडेंट हुआ. एट चौरी चौरा अ मॉब सेट अ पुलिस स्टेशन ऑन फायर किलिंग 20 पुलिसमैन. Gandhiji realized that the people did not realize the significance of non-violence and hence called off the movement. और जो चौरी चौरा में जो लोगों ने, एक मॉब ने एक पुलिस स्टेशन को आग लगा दी थी और 22 पुलिसमैन मर गए थे वहाँ जल के. तो गांधी जी को ये एहसास हुआ कि लोगों ने अभी इसके सिग्निफिकेंस को समझा नहीं है नॉन वायलेंस के, इसलिए उन्होंने उस मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लिया. रिजल्ट ऑफ द मूवमेंट, इस मूवमेंट का रिजल्ट क्या हुआ? इट क्रिएटेड सेल्फ रियलाइज एज इंडस्ट्रीज एंड स्कूल्स एंड अदर नेशनल इंस्टीट्यूशंस वर क्रिएटेड. अब इस मूवमेंट के चलते ये सब इंडस्ट्रीज, स्कूल्स और नेशनल इंस्टीट्यूशंस बन चुके थे, क्रिएट हो चुके थे. इट विटनेस द स्प्रेड ऑफ नेशनलिज्म टू द रिमोट कॉर्नर्स ऑफ इंडिया. इंडिया के रिमोट कॉर्नर्स में भी नेशनलिज्म की भावना जाग गई थी. इट ऑल्सो मार्क द हाइट ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी एज द रिजल्ट ऑफ द मर्जर ऑफ द खिलाफत मूवमेंट विद द नेशनल मूवमेंट. और इस मूवमेंट ने ये भी देखा, एक हाइट आई जब हिंदू मुस्लिम यूनिटी, उसका रिजल्ट क्या था, जो खिलाफत मूवमेंट था और नेशनल मूवमेंट दोनों का मर्जर हो गया. इट डेमोन्स्ट्रेटेड द विलिंगनेस एंड एबिलिटी ऑफ द मासेस टू एंड्योर हार्डशिप्स एंड मेक सैक्रिफाइसेस. द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वॉज द फर्स्ट रियल मास मूवमेंट विद द पार्टिसिपेशन ऑफ डिफरेंट सेक्शंस ऑफ इंडियन सोसाइटी सच एज पीजेंट्स, वर्कर्स, स्टूडेंट्स, टीचर्स एंड वुमेन. सभी सेक्शन से लोगों ने एक साथ मिलकर इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया. द स्वराज पार्टी, लेट्स रीड अबाउट इट. द कांग्रेस ब्रोक अप इनटू टू मेन ग्रुप्स आफ्टर द विथड्रॉल ऑफ द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. जब इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का विथड्रॉल हो गया तो कांग्रेस जो थी वो दो मेन ग्रुप्स में डिवाइड हो गई. In 1923, one group was led by C.R. Das and Motilal Nehru, who formed the Swaraj Party. एक ग्रुप को तो C.R. Das और मोतीलाल नेहरू ने लीड किया. This group supported the elections and won a large number of seats in the Central Legislative Assembly in 1923. और ये जो ग्रुप बना था, पहला ग्रुप, इसने 1923 में इलेक्शंस लड़े, सपोर्ट किया इलेक्शंस को और जीत गए बहुत लार्ज नंबर ऑफ सीट्स से. द अदर ग्रुप वांटेड टू बॉयकॉट द लेजिस्लेटिव काउंसिल. और जो दूसरा ग्रुप बना था वो लेजिस्लेटिव काउंसिल का बॉयकॉट करना चाहता था. इट स्टार्टेड द कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम प्रपोज बाय गांधी जी इन 1924. It consisted of Dr. Rajendra Prasad, Dr. M.A. Ansari and Sardar Vallabh Bhai Patel. इसमें कौन कौन थे, ये prominent leaders थे. The two groups merged later और बाद में जाके दोनों groups merge हो गए फिर से. When the Swaraj Party entered the council as members, it restricted the British from adopting repressive policies. The party succeeded in creating nationalism among people. और ये जो स्वराज पार्टी थी, ये सक्सेस किस में हासिल हुआ इनको, लोगों में नेशनलिज्म की भावना जगाने में सक्सेसफुल हुए. द चरखा बिकेम द सिंबल ऑफ द नेशनलिस्ट मूवमेंट. नेशनलिस्ट मूवमेंट का जो सिंबल था वो क्या था, चरखा. एंड लेटर बिकम अ सिंबल इन द सेंटर ऑफ द नेशनल फ्लैग. जो नेशनल फ्लैग था उसके बीच में भी चरखे का ही निशान था. The Simon Commission, 1927. Let's read about it. In 1927, the British government appointed a statutory commission to suggest further administrative reforms in India. 1927 में British government ने एक और commission बनाया जिससे कि further administrative reforms India के तय किए जा सके. This commission was headed by Sir John Simon to prepare a report on the working of diarchy introduced by the Act of 1919 and to suggest further reforms. और ये जो कमीशन था, इसको हेड कौन कर रहे थे, सर जॉन साइमन. The Congress boycotted this commission as it did not include any Indian. और कांग्रेस ने इस कमीशन का बॉयकॉट किया क्योंकि इसमें कोई भी इंडियन नहीं था. The commission faced a lot of criticism even before it could reach India. जब तक वो इंडिया आ पाता कमीशन, ये जो साइमन कमीशन था,
इसका बहुत ज़्यादा लोगों ने इसको क्रिटिसाइज किया. एवरीवन अपोज्ड द कमीशन. सी प्रोटेस्ट अगेंस्ट द साइमन कमीशन. ऑन 3 February 1928 व्हेन द कमीशन रीच्ड बॉम्बे अ जनरल हड़ताल वॉज ऑब्जर्व्ड ऑल ओवर द कंट्री. पूरी कंट्री में हड़ताल कर दी गई 3 February 1928 को जब ये कमीशन बॉम्बे पहुंचा. द कमीशन वॉज ग्रीटेड विद ब्लैक फ्लैग्स एंड क्राइज ऑफ साइमन गो बैक. लोगों के हाथ में ब्लैक फ्लैग्स थे और वो क्या चिल्ला रहे थे, साइमन वापस जाओ, साइमन गो बैक. एट लाहौर द स्टूडेंट्स टुक आउट अ लार्ज एंटी साइमन कमीशन डेमोन्स्ट्रेशन ऑन 30 October 1928 अंडर द लीडरशिप ऑफ लाला लाजपत राय. और लाहौर में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एंटी साइमन कमीशन का डेमोन्स्ट्रेशन किया 30 October 1928 में. किसके लीडरशिप में? लाला लाजपत राय के लीडरशिप में. नाउ द नेहरू रिपोर्ट. क्या था इस नेहरू रिपोर्ट में? लॉर्ड ब्रिंकनहेड द देन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया challenged the Indian leaders to prepare and produce a constitution acceptable to all political parties in India. अब जो secretary थे state के, India के, Lord Brinkenhead, उन्होंने challenge किया Indian leaders को कि एक constitution बनाया जाए. एक constitution बनाने का challenge दिया जो कि जिससे कि सभी political parties accept करें India में. The challenge was accepted by Congress. कांग्रेस ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया. प्रिलिमिनरी टॉक्स वर हेल्ड बिटवीन द हिंदू एंड मुस्लिम लीडर्स फॉर रिजॉल्विंग आउटस्टैंडिंग डिफरेंसेस बिटवीन द टू कम्युनिटीज रिगार्डिंग द फ्यूचर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. हिंदूज और मुस्लिम्स ने बैठ के ये रिजॉल्व करने की कोशिश की, ये जो डिफरेंसेस थे इन दो कम्युनिटीज में, जिससे कि फ्यूचर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कोई प्रॉब्लम ना आए. A small committee consisting of 9 members was formed under the chairmanship of Pandit Motilal Nehru to draft a constitution of for India. एक छोटी सी एक 9 members की committee बनाई गई जिसके chairman थे Pandit Motilal Nehru. और किस लिए बनी है committee? Constitution of India को draft करने के लिए. The committee was ultimately successful in drafting a constitution acceptable to all its members. और ये कमिटी सक्सेसफुल भी हुई कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करने में जो कि सारे मेंबर्स को एक्सेप्टेबल भी था. इट वॉज अडॉप्टेड बाई ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हेल्ड एट लखनऊ फ्रॉम 28 to 31 August 1928. द मेन प्रपोजल ऑफ द ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्म्ड बाय द नेहरू रिपोर्ट इंक्लूडेड दीज पॉइंट्स. अब इसके पॉइंट्स क्या क्या थे नेहरू रिपोर्ट के? It proposed dominion status for India. Then responsible governments were to be introduced both at the center and the province. Center or province, दोनों में responsible governments होने चाहिए. The government at the center was to be a federal one, including those of the native states. The residuary powers were kept with the center. जो residuary powers होंगे वो center के पास ही रहेंगे. The parliament at the center would consist of 2 houses, while the provincial legislatures would have single house. A committee of defense was proposed at the center. Then joint electorates were proposed throughout India. Pure India mein joint electorates ka proposal rakha gaya. However, reservations of seats on the basis of population was proposed for the lower house at the center in the case of Muslims. In the provinces, no reservation of seats was kept in Punjab and Bengal. Punjab or Bengal mein no reservation of seats. In the northwest frontier province, seats were kept reserved for non-Muslims, while in the rest of the provinces, seats were kept reserved for the Muslims on the basis of their population. All these reservations were allowed for a period of 10 years. Aur ye jo reservation the, ye kitne saal ke liye allowed the? 10 years ke liye. The fundamental rights were to be incorporated in the constitution. In case the report was not accepted by the British government, the Congress decided that it would launch a campaign of non-cooperation in India. Aur unhone decide kiya
कि ये जो कमेटी थी इसने डिसाइड किया कि अगर ये रिपोर्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट एक्सेप्ट नहीं करेगी तो एक कैंपेन लॉन्च किया जाएगा नॉन कोऑपरेशन इन इंडिया का. फाइन चिल्ड्रन, आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द थिंग्स. द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1932-34. इन प्रिवेलिंग एटमॉस्फेयर ऑफ रेस्टलेसनेस द एनुअल सेशन ऑफ कांग्रेस वॉज हेल्ड एट लाहौर इन दिसंबर 1929. अब रेस्टलेसनेस के इस एटमॉस्फेयर में एक एनुअल सेशन कांग्रेस का रखा गया लाहौर में दिसंबर 1929. ड्यूरिंग दिस सेशन प्रेसाइडेड ओवर बाय जवाहरलाल नेहरू द कांग्रेस पास द पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन एंड डिसाइडेड दैट इंडिया वांट्स कंप्लीट इंडिपेंडेंस. यहाँ डिसाइड किया गया कि इंडिया को कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए. इट गेव अ कॉल टू लॉन्च द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. It was also decided to celebrate 26 January 1930 as the Independence Day. The day was later adopted as the Republic Day of India. बाद में इसको Republic Day की तरह adopt कर लिया गया. Now comes the Dandi March. The British government has fixed a tax on salt. British government ने tax किस पे लगाया था? Salt पे. Gandhiji decided to break the salt law as a mark of protest. उन्हें salt law को break करने की ठान ली थी. Salt is used by the rich and poor alike. Salt सभी use करते हैं. Rich भी use करते हैं, poor भी use करते हैं, क्योंकि खाना बिना salt के नहीं बनता. Right from the rich businessman to the poor peasant, everybody was affected by the salt tax. और ये जो salt tax लगा था, इससे rich businessmen भी affected हुए और poor peasants भी. Gandhiji took out a march for over 240 miles from Sabarmati to the coastal town of Dandi. Gandhiji ने एक march निकाला Sabarmati से Dandi तक. In Dandi, Gandhiji made a handful of salt to break the salt law on 6th April 1930. People from all sections of the society supported the salt movement. और इस salt movement को हर society के सभी sections ने क्या किया था? Support किया था. Many businessmen distributed pamphlets in support of the Dandi March. Dandi March को support करने के लिए बहुत सारे businessmen ने pamphlets भी distribute किए थे. The government used brutal measures to crush the movement. और इस movement को crush करने के लिए उन्होंने बहुत सारे brutal methods अपनाए थे. किसने? Government, British ने. Thousands of people were sent to jail. बहुत सारे लोगों को jail में बंद कर दिया गया था. Now children, let's read about the round table conferences. ये round table conferences कौन सा से हुए थे? To decide on the political future of India and negotiate with Congress and other leaders, the British convened several round table conferences. अब इंडिया का पॉलिटिकल फ्यूचर जो है वो डिसाइड करने के लिए और कांग्रेस के साथ नेगोशिएट, कांग्रेस और अदर लीडर्स के साथ नेगोशिएट करने के लिए ब्रिटिश ने बहुत सारे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस किए. इन नवंबर 1930 द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वॉज कन्वेंड इन लंडन. लंडन में पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ. द कांग्रेस बॉयकॉटेड द कॉन्फ्रेंस वाइल द हिंदू प्रिंसेस, मुस्लिम लीग एंड द हिंदू महासभा अटेंडेड इट. कांग्रेस ने तो इसका बॉयकॉट किया था इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का, लेकिन जो हिंदू प्रिंसेस थे, मुस्लिम लीग थी और हिंदू महासभा, इन्होंने अटेंड किया था. बट नो डिसीजन कुड बी टेकन ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ द कांग्रेस. अब कांग्रेस नहीं थी वहाँ पे, इसलिए कोई डिसीजन नहीं लिया जा सका. इन अर्ली 1931 वॉयसराय इरविन एंड गांधी जी साइंड अ पैक्ट दैट केम टू बी नोन एज गांधी इरविन पैक्ट. अब गांधी जी और वॉयसराय जो इरविन थे, लॉर्ड इरविन, उन्होंने एक पैक्ट साइन किया जिसे कहा गया गांधी इरविन पैक्ट. According to this pact, the Congress agreed to withdraw the civil disobedience movement and attend the second roundtable conference. और इस pact के अंतर्गत क्या था कि Congress ने agree कर लिया था कि civil disobedience movement जो है उसको withdraw कर लेगी और second roundtable conference attend करेगी. In return, the British government would release all Indian prisoners arrested for participating in the civil disobedience movement and would remove tax on salt.
और इसके बदले में ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करेगी, जितने भी इंडियन प्रिजनर्स हैं जिन्हें की अरेस्ट किया था फॉर पार्टिसिपेटिंग इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, और उनको रिलीज करेगी सारे प्रिजनर्स को, और जो सॉल्ट पे टैक्स लगाया है उसको हटा देगी। ये था गांधी इरविन पैक्ट में। सी महात्मा गांधी एंड एट द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, महात्मा गांधी हियर पार्टिसिपेटिंग इन द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। At the second roundtable conference, however, no agreement on independence could be reached. Second roundtable conference में भी कोई agreement नहीं हुआ independence के लिए. Gandhi returned home and announced the revival of the civil disobedience movement. Gandhi ji वापस आए और उन्होंने फिर से announce किया, फिर से revival किसका? Civil disobedience movement का. The third roundtable conference came to an end in 1930. Two, the Congress once again shunned it. Nonetheless, in March 1933, the British government issued a white paper which became the basis for the enactment of the Government of India Act 1935. Now, about the Government of India Act 1935. The prolonged mass protests bore some fruits. The government was forced to announce the Government of India Act in 1935. The act gave provincial autonomy and elections were held for provincial legislatures in 1937. अभी जो prolonged mass protest चल रहा था इससे कुछ चीजें सामने आईं। The Congress formed government in 7 out of 11 provinces. Congress ने कहाँ कहाँ government form किया? 7 provinces में government form किया out of 11. After 2 years, the Second World War broke out. और 2 साल बाद Second World War शुरू हो गया. Gandhi ji was against the policies of Hitler and hence decided to support the British in the Second World War. क्योंकि ये हिटलर के साथ हुआ था Second World War, तो गांधी जी हिटलर के अगेंस्ट थे तो उन्होंने ब्रिटिश को सपोर्ट किया. In lieu of that, Gandhi ji wanted a complete independence for India after the war. लेकिन इसके बदले गांधी जी क्या चाहते थे ब्रिटिश से, कि ब्रिटिश ये वॉर के बाद, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इंडिया को पूरा इंडिपेंडेंस, कंप्लीट इंडिपेंडेंस मिलेगा. द ब्रिटिश रिफ्यूज टू कंसीड दैट डिमांड, लेकिन ब्रिटिश ये मानने को तैयार नहीं हुए. इन प्रोटेस्ट द कांग्रेस मिनिस्ट्रीज रिजाइंड, और इसके प्रोटेस्ट में कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने रिजाइन कर दिया. डिमांड फॉर सेपरेट नेशन. With the split in opinion, the Muslim League celebrated 22nd December 1939 as Deliverance Day from the Congress. In March 1940, the Muslim League demanded the creation of Pakistan as a separate nation under the guidance of Muhammad Ali Jinnah. Now, the Second World War 1939 and Cripps Mission 1942. अब हम पढ़ेंगे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में और क्रिप्स मिशन के बारे में. द सेकेंड वर्ल्ड वॉर ब्रोक आउट इन 1939. द ब्रिटिश गवर्नमेंट डिमांडेड एक्टिव कोऑपरेशन ऑफ इंडियंस इन द वॉर. ब्रिटिश ने एक्टिव कोऑपरेशन की डिमांड की इंडियंस से इस वॉर में. द ब्रिटिश गवर्नमेंट प्रॉमिस्ड अ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट फॉर द इंडियंस सून आफ्टर द वॉर. और ब्रिटिश ने क्या प्रॉमिस किया, कि एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट मिलेगा इंडियंस को जैसे ही ये वॉर खत्म होता है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर. In March 1942, the British government sent a mission. March 1942 mein, British government sent a mission headed by a cabinet minister, Sir Stratford Cripps, to meet the Indian leaders. Ab 1942 mein, British government ne ek mission bheja. Usme cabinet minister Sir Stratford Cripps the, jo ki gaye the kinse milne? Indian leaders se milne. It suggested dominion status for India, but Congress rejected the offer. लेकिन वो जो क्रिप्स गए थे एक किस क्या लेके, क्या सजेशन था उनका? डोमिनियन स्टेटस फॉर इंडिया, लेकिन कांग्रेस ने उसको रिजेक्ट कर दिया. द नेगोशिएशन बिटवीन क्रिप्स एंड रिप्रेजेंटेशन ऑफ कांग्रेस ब्रोक डाउन एंड ऑन 11 अप्रैल 1942 द प्रपोजल्स वर सडनली विदड्रॉन, और प्रपोजल्स विदड्रॉ कर लिए गए. The Liberals, Hindu Mahasabha and the Sikhs had rejected the proposals earlier.
The Muslim League rejected it because its demand for a separate nation was not clearly accepted. Quit India, 1942 and later. During the middle of the Second World War, Gandhiji decided to start another movement. अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बीच में ही गांधी जी ने एक और मूवमेंट स्टार्ट करने की सोची. ऑन 8 अगस्त 1942 द क्विट इंडिया रेजोल्यूशन वॉज पास्ड एट द बॉम्बे सेशन ऑफ द कांग्रेस. 8 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया रेजोल्यूशन पास किया गया. कहाँ पे? बॉम्बे सेशन में कांग्रेस के. गांधी जी गेव अ कॉल ऑफ डू और डाई टू द पीपल. गांधी जी ने लोगों को डू और डाई का नारा दिया. ही आस्क्ड द ब्रिटिश टू लीव इंडिया इमीडिएटली. उन्होंने ब्रिटिशर्स को इंडिया छोड़ने का आदेश दिया तुरंत. द क्विट इंडिया मूवमेंट स्प्रेड ऑन लार्जर स्केल. स्टूडेंट्स एंड पीजेंट्स ऑल्सो ज्वाइन द मूवमेंट ऑन अ लार्ज स्केल. इसमें स्टूडेंट्स और पीजेंट्स ने भी ज्वाइन किया क्विट इंडिया मूवमेंट में. ऑल द मेजर लीडर्स वर सेंट टू जेल. सब मेन जो लीडर्स थे उनको जेल भेज दिया गया. इन स्पाइट ऑफ दैट द मूवमेंट बिकेम अ ह्यूज सक्सेस. इतना सब कुछ होने के बाद भी जो ये मूवमेंट था क्विट इंडिया मूवमेंट, इसको सक्सेस मिली. सिंबल्स ऑफ द गवर्नमेंट अथॉरिटीज वर अटैक्ड इन मेनी प्लेसेस. इन सम प्लेसेस पीपल इवन फॉर्म देयर ओन गवर्नमेंट. द ब्रिटिश रिस्पॉन्डेड विद सीवियर रिप्रेशंस. बाय द एंड ऑफ 1943 ओवर 19,000 पीपल were sent to jail and over 1,000 people were killed. But the sheer scale of movement finally brought the British government down to its knees. Lekin wo jo jazba tha, wo jo movement chal raha tha, wo jo large scale pe jo movement start hua tha, usne British government ko haar manne ke liye majboor kar diya. See the Quit India movement by Gandhiji. Interpretation. A large number of students also left their schools and colleges to join the movement. इस movement को join करने के लिए, Quit India movement को join करने के लिए बड़े scale पे लोग, बच्चों ने भी अपने schools छोड़ दिए थे और colleges छोड़ दिए थे. The youth of the nation participated in this movement with patriotism. Now let's read about the Indian National Army and Subhash Chandra Bose. Here's Subhash Chandra Bose. The Indian National Army, INA, or Azad Hind Fauj, इसको Azad Hind Fauj के नाम से भी जाना जाता है, was an armed force formed by Indian nationalists in 1942 in Southeast Asia during World War II. The aim of the army was to liberate India from British occupation with Japanese assistance. On 2nd July 1943, Subhash Chandra Bose reached Singapore. Subhash Chandra Bose kahan pahunche? Singapore pahunche and look up the leadership of the INA and gave the rousing war cry of Delhi Chalo, march to Delhi. Ab INA ki leadership kiske paas thi? Subhash Chandra Bose ke paas. और उन्होंने क्या नारा दिया था? दिल्ली चलो का नारा दिया था. ही गेव द कंट्री द स्लोगन ऑफ जय हिंद. उन्होंने जय हिंद का नारा भी दिया लोगों को. द इंडियन नेशनल आर्मी मार्च टुवर्ड्स इम्फाल आफ्टर रजिस्टरिंग इट्स विक्ट्री ओवर कोहिमा. जो इंडियन नेशनल आर्मी थी उसने कोहिमा पे जीत हासिल करने के बाद वो किधर मुड़ी, किस तरफ चली? इम्फाल की तरफ. But the INA army had to surrender to the British after the defeat of Japan in the Second World War. लेकिन Second World War में जब Japan को defeat हरा दिया तो British ने INA army को surrender करने को कहा. The cabinet mission. A three-member mission was sent by the British cabinet to Delhi in March 1946. एक three-member mission भेजा गया था by the British cabinet Delhi. The mission suggested that India should remain one nation. Some arrangements of partial autonomy for Muslim majority areas were also suggested. But the Congress and Muslim League did not agree at certain points. Lekin kuch points pe Congress aur Muslim League ne agree nahin kiya. It was becoming inevitable
दैट द पार्टीशन वॉज द ओनली वे आउट, और ये तय किया गया कि पार्टीशन ही एक तरीका है. आफ्टर द फेलियर ऑफ द कैबिनेट मिशन द मुस्लिम लीग अनाउंस्ड 16 अगस्त 1946 एज द डायरेक्ट एक्शन डे. कैबिनेट मिशन के फेलियर के बाद मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को डायरेक्ट एक्शन डे डिक्लेयर किया. राइट्स ब्रोक आउट इन कलकत्ता एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल वर किल्ड. द हिंदू मुस्लिम वायलेंस स्प्रेड इन मेनी पार्ट्स ऑफ द कंट्री बाय मार्च 1947. द पार्टीशन सॉ लार्ज स्केल माइग्रेशन ऑफ पीपल फ्रॉम बोथ साइड्स ऑफ द बॉर्डर. और ये जो पार्टीशन हुआ इससे बहुत बड़े स्केल पे माइग्रेशन हुआ लोगों का. मैनी पीपल बिकेम होमलेस, बहुत सारे लोग बेघर हो गए. राइट्स कंटिन्यूड इन मैनी पार्ट्स ऑफ द कंट्री. द प्रिवेंट टू प्रिवेंट द फर्दर किलिंग्स अ सेपरेट कंट्री कंप्राइजिंग वेस्ट पंजाब सिंध नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस एंड ईस्ट बंगाल वॉज क्रिएटेड. The joy of our country's independence from British rule came mixed with pain and violence of partition. जो हमारा इंडिपेंडेंस जब हमने हासिल की, एक तरफ तो खुशी भी थी लेकिन दूसरी तरफ पार्टीशन का दुख भी था. Thus India became independent on 15th August 1947. कब हुआ हमारा देश आजाद? 15th August 1947. And the two nations emerged on the world map. Now children, here's the spot inspect. Some questions, अभी तक जो आपने पढ़ा, whatever topics we have covered, there are some questions here. Just go through them again, in topics को फिर से ये जो questions हैं इनके answers को you have to find out from the topics which you have read. What reforms did the Moulay-Minto bring in India? Moulay-Minto ने कौन से reforms लाए थे इंडिया में? Which day is celebrated as Deliverance Day from the Congress? Why was Simon Commission boycotted? Write the full form of INC, Indian National Congress obviously. When was the Indian Independence Act passed and what did it accomplish? Now children, the AI facts. Artificial intelligence can team up with drones to communicate threat information, identify risks and monitor border areas for reaction terms. Because of this, AI makes for better security for military personnel in time of combat. Now, the independence and partition. In accordance with the India Independence Act 1947, India was partitioned on 15th August 1947. into India and Pakistan. Iska partition kisme hua? India aur Pakistan. It also provided for the end of British control over Indian affairs from 15th August 1947. British control jo India pe tha wo khatm ho gaya tha. Bloodshed and violence marked the exodus of refugees. Lord Mountbatten was appointed the Governor General of Free India and Muhammad Ali Jinnah the first Governor General of Pakistan. लॉर्ड माउंटबेटन फर्स्ट गवर्नर जनरल थे इंडिया फ्री इंडिया के, और फर्स्ट गवर्नर जनरल पाकिस्तान के कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना. लियाकत अली खान बिकेम इट्स फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर. नाउ बिल्डिंग अ न्यू इंडिया. द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज सेट अप इन दिसंबर 1946 विद द टास्क ऑफ फ्रेमिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन फॉर फ्री इंडिया. एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली सेटअप हुई कब? दिसंबर 1946 में. किस लिए? जिससे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फ्री इंडिया फ्रेम किया जा सके. डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वॉज इलेक्टेड द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एंड डॉक्टर बी आर अम्बेडकर वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ ड्राफ्टिंग कमिटी. दे कंप्लीटेड द वर्क इन नवंबर 1949. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया केम इन टू फोर्स. अब कब आई फोर्स में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया? ऑन 26 जनवरी 1950. दिस डे वॉज चोजन इन मेमोरी ऑफ डिक्लेरेशन ऑफ कंप्लीट फ्रीडम और पूर्ण स्वराज ऑन 26 जनवरी 1930. कब हुआ पूर्ण स्वराज? 26 जनवरी 1930. ओके चिल्ड्रन, लेट्स रीड दिस कैटलॉग हियर.
Swaraj, self-government found in self-governing British colonies. Then Satyagraha, putting up resistance or fight for truth and justice without the use of violence. अभी हमने चैप्टर के स्टार्टिंग में आपको कुछ टर्म्स आपने पढ़े थे जिसको कि आपको डिफाइन करना था और उसे सेंटेंसेस में यूज करना था. सो हियर आर दोज टर्म्स, रीड देम केयरफुली एंड डू इट. कम्युनल, डिफरेंसेस ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजियन, कॉन्ट्ररी, कंप्लीटली डिफरेंट फ्रॉम और अगेंस्ट. इनएविटेबल, दैट कैन नॉट बी अवॉइडेड और प्रिवेंटेड फ्रॉम हैपनिंग. ऑटोनॉमी, ability of provinces to make relatively independent decisions while remaining within a federation, and electorates, citizens eligible to vote. Now a look over to this chapter, children. The British East India Company evolved from a trading company to unchallenged rulers of India by the end of 19th century under the presidentship of W.C. Banerjee. First session of the Indian National Congress was held at Bombay. The Congress in its early phase from 1885 to 1905 was dominated by the moderates. Moderates ne dominate kiya. Radicals are known as extremists. Kise radicals ke naam se jana jata hai? Extremists ko radicals bolte. Bengal was partitioned in 1905 and this created huge protests, especially in Bengal. In 1919, the British government passed the Rowlatt Act. Kab pass hua Rowlatt Act? 1919, which led to Jallianwala Bagh massacre. Gandhiji started the civil disobedience movement in 1930. The Model and Minto reforms in 1909 introduced separate electorates for Muslims. After the Second World War, the British government agreed to India's independence. India became independent on 15th August 1947 and two new nations emerged on the world map. Kaun se the wo do nations jo ubhar ke aaye after India became independent? First one was India and the other was Pakistan. Fine children, I hope aapko samajh mein aaya hoga ye chapter. But you need to go through the chapter again. फिर से पढ़िए इस chapter को, because there are many topics in this chapter. So read them very nicely. Now children, let's do this estimation corner, some exercises. Choose the correct option. In 1923, C.R. Das and Motilal Nehru formed a new party within Congress called the, what was the name of the party? Swaraj Party, Swadeshi Party, Swatantra Party, Swabhiman Party. It was the Swaraj Party. So we take option A here. Okay. Gandhiji started the civil disobedience movement in 1929, 1920, 1930, 1932. Kab shuru hua tha ye civil disobedience movement jo Gandhiji ne start kiya tha? It was in 1930. The Muslim League was formed in the year 1916, 1907, 1906, 1910. The Kheda Satyagraha was launched by Gandhiji in support of indigo planters, industrial laborers, farmers, mill workers, farmers. The Chauri Chaura incident took place in the year. Kaun se year mein hua tha ye Chauri Chaura incident? 1920, 1921, 1922, 1923. It was in 1922. Okay, children. Now let's move further. Now let's do the fill in the blanks here, children. General Dyer gave the order to fire at unarmed protesters in. Kaha order kiya tha General Dyer ne? Fire open karne ke liye Jallianwala Bagh. It was Jallianwala Bagh. The Nehru report was accepted by the All Parties Conference in. Kab accept kiya gaya tha? In 1928. The second half of the dash century led to the rise of nationalism in India. The second half of the 19th century. The Purn Swaraj resolution was passed at. Kahan pass kiya gaya tha is act ko? At Lahore.
session of Congress. Okay, children? Gandhiji launched Dash movement by breaking the salt law at Dandi in 1930. Gandhiji launched the civil disobedience movement. Okay, next is students and peasants also joined Dash movement on a large scale. They joined the Quit India movement. Quit India movement. Gandhiji called the Dash a post-dated check. किसको पोस्ट डेटेड चेक बोला था गांधी जी ने? द क्रिप्स मिशन को. क्रिप्स, CRIPPS, क्रिप्स मिशन. ओके, नाउ स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वॉज द फर्स्ट मास मूवमेंट. यस, दिस इज ट्रू. The cabinet mission came with a proposal for partition of India. False. Indians were forcibly recruited in the British army during the First World War. Yes. First World War ke time Indians ko forcibly recruit kiya jata tha British army mein. The civil disobedience movement demanded immediate end of the British rule. Yes, this is true, children. The Rowlatt Act provided for a person to be released without trial. False. Vande Mataram, our national song, was sung on the day of partition of India and Pakistan by people of the two nations on the roads. Yes, this is true. The Muslim League was established after the partition of Bengal. Yes, this is also true. So write down T here. Okay, children, this was all in this chapter, and I hope you have understood many things. And once more, please go through the chapter. अच्छे से पढ़िए इस chapter को. There are many topics to read and understand, so you will understand it more. So thanks for watching the video and keep learning and stay blessed. Bye bye.